अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह कसस में सूरह नंबर 28 आयत नंबर 56 में, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता, ए नबी आप भी हिदायत नहीं दे सकते बल्कि अल्लाह ही जिसे चाहे हिदायत देता है। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं ए नबी आप भी हिदायत नहीं दे सकते जिससे आप मोहब्बत करते बल्कि अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है। तो ठीक है, हमारा काम है सिर्फ पहुंचा देना। बल्लिगु अन्नी वलौ आया, पहुंचा दो मेरी तरफ से अगर कि तुम्हें एक ही आयत क्यों ना आती हो।